प्यारे दोस्तों, हम बात करने वाले आज पशुओं की वैज्ञानिक नाम के बारे में। जो चैनल है वो आपके सामने ही, जिसका नाम है माई सुपर 20 वाला। सबको धन्यवाद है। प्यारे दोस्तों, हम बात करेंगे किन किन पशुओं के बारे में, जिन जिन पशुओं के बारे में बात करेंगे उनके वैज्ञानिक नामों के बारे में बात करेंगे। जैसे गाय है, भैंस है, बकरी है, भेड़ है, कुत्ता है, घोड़ा है, सूअर है, ऊँट है और मुर्गी है। जिसके गाय का जो परिवार होता है वो कैटल कहलाता है, और गाय का जो वंश होता है वो बोस होता है प्यारे दोस्तों, ठीक है। भैंस का जो वंश होता है वो बुबेलस होता है, और भैंस का जो वंश क्या होता है, बुबेलस होता है। और भैंस का जो वैज्ञानिक नाम करें तो बुबेलस को जोड़ देंगे किसमें, बुबेलिस में, तो क्या हो गया इसका परिवार, बुबेलस बुबेलिस हो गया प्यारे दोस्तों, ठीक है। गाय का बोस है, तो गाय का बोस है, तो बाहर की जो गाय है, विदेशी गाय, उसको टोरस कहते हैं, बोस टोरस कहते हैं। और जो बोस इंडिकस होती है वो देसी गाय की नस्लें हो गई, ठीक है। और भारत में जो पंजीकृत संख्या है उनकी संख्या है, गायों की पंजीकृत संख्या 53 है प्यारे दोस्तों, ठीक है। और भैंस को बुबेलस बोलते हैं, मैंने पहले बता दिया, बुबेलस और बुबेलिस। कुल पंजीकृत संख्या 20 है, ठीक है। अब बकरी के बारे में बात करेंगे। बकरी का जो वंश है प्यारे दोस्तों उसका नाम है केपरा। केपरा को किसके साथ जोड़ देंगे, हिरकस, तो इसका वैज्ञानिक नाम हो गया केपरा हिरकस। तो बकरियों की कुल संख्या, पंजीकृत संख्या है वो है 37, ठीक है। अब भेड़ है, भेड़ किस वर्ग में आता है, इसका वंश है भेड़ का ओविस, और ओविस है तो इसको किस में जोड़ देंगे, एराइस में जोड़ देंगे, तो ओविस एराइस हो गया। इसका क्या वैज्ञानिक नाम गया, ओविस एराइस, ठीक है प्यारे दोस्तों। इसकी कुल पंजीकृत संख्या हो गई 44, ठीक है, 44 पंजीकृत संख्या हो गई। अब बात करेंगे कुत्ता। कुत्ता का जो वंश है प्यारे दोस्तों आपको मालूम है कैनिस वंश होता है, ठीक है। इसका कैनिस में किसको दोगे, फेमिलेरिस, कैनिस फेमिलेरिस बोल सकते हो, या इसके बीच में एक नाम और लिख सकते हो, लयूपस, कैनिस लयूपस फेमिलेरिस। इनकी कुल संख्या, इसकी पंजीकृत संख्या नहीं है पशु में, ठीक है। अब घोड़े की बात करेंगे पहले दोस्तों। घोड़े को बोलते हैं, इसका जो वंश होता है वो इक्वस होता है। इक्वस को किस में जोड़ देंगे, केबेलस में, तो इक्वस केबेलस किसका होगा, घोड़े का वैज्ञानिक नाम हो गया। इसकी पंजीकृत संख्या 7 होती है, ठीक है। सुअर में स आ गया, स यानी सस, ठीक है। सस को किस में जोड़ देंगे, डोमेस्टिक में जोड़ देंगे। सस से डोमेस्टिक्स का मतलब होता है घरेलू कार्य करने वाला, तो सस से डोमेस्टिक, तो सुअर का वैज्ञानिक नाम क्या, सस डोमेस्टिक। इनकी जो पंजीकृत संख्या वो है कितनी है भारत में, 13। ऊँट है, ऊँट का वंश केमिलस हो गया, केमिलस 2 प्रकार का होता है, एक तो 1 कुबड़ का ऊँट होता है, एक 2 कुबड़ का। तो 1 कुबड़ का ड्रोमेडेरियस होता है, ड्रोमोडेरियस, और 2 कुबड़ वाला बैक्ट्री हो गया, नियस हो गया, या बैक्टीरियनियस हो गया। तो इसको 2 कुबड़ वाले किसी के बी कितने में, 2 पर आता है, 2 कुबड़ वाला हो गया। ड्रोमेडेरियस कितना हो गया, 1 कुबड़ वाला। इनकी पंजीकृत संख्या ऊँटों की कितनी है, 9। मुर्गी हमेशा क्या होती है, गेली, तो ये किस में उड़ गया, गेलस वंश में आ गया, तो मुर्गी का हो गया गेलस डोमेस्टिक्स, ठीक है। इनकी पंजीकृत संख्या नहीं दी हुई है, ठीक है। प्यारे दोस्तों, हम बात करने वाले, जैसे मैंने बोला, गाय है, भैंस है, बकरी है, भेड़ है, कुत्ता है, घोड़ा है, सूअर है, ऊँट है, मुर्गी, सबका वैज्ञानिक नाम बोलना। गाय का बोस हो गया, भैंस का बुबेलस हो गया, बकरी का केपरा हो गया, भेड़ का ओविस हो गया, कुत्ता का कैनिस हो गया, और घोड़े का इक्वस हो गया, और सूअर का सस हो गया, ऊँट का ये हो गया, ठीक है। अब बात करेंगे कुल पंजीकृत पशुओं की संख्या भारत में कुल पंजीकृत संख्या की है 212, ठीक है। 2022 में NBAGR के द्वारा 10 नई पशुओं की नस्लों को जोड़ा गया, जिसमें कौन थी, ट्रिक है, गायब कौन है, बेसु, तो गाय यानी गाय होगी, बै यानी बकरी होगी, भे यानी भैंस होगी, सु यानी सुअर हो गई। गाय की कितनी नस्लें थी, 3 थी। बकरी की कितनी थी, 3 थी। भैंस की 1 और सुअर की 3, ठीक। मैंने बोला, क्या बोला, 3 इसकी, गाय की, बकरी की 3, भैंस की 1 और सुअर की 3, कुल टोटल मिला के कितनी, 10 नस्लें हो गई। कत्थानी गाय थी, वो महाराष्ट्र की थी। सांचौरी गाय राजस्थान की थी, और मासीलम गाय कहाँ की, मेघालय की, ठीक है। बकरी 3 है, सोजती, करौली, गुजरी, तीनों की 3 बकरी राजस्थान से है, और 1 भैंस है, पूर्णनाती भैंस, वो है महाराष्ट्र से, ठीक है। और 3 सुअर है, बांदा सुअर, काला सुअर और वाघ चंबिल सुअर। जो बांदा सुअर है वो है झारखंड का, काला सुअर मणिपुर का है, और वाघ चंबिल सुअर मेघालय का, ठीक है प्यारे दोस्तों, नमस्कार, ठीक है। अब जैसे हम बात करने वाली सारी की सारी बात की, और आपके सामने सारा का सारा मैंने टोटल टाइटल बता दिया है, कौन कौन सी गाय कौन कौन से वंश में थी। आपको सब्सक्राइब करना प्यारे दोस्तों, और लाइक करना और शेयर करना, अपने अपने दोस्तों के साथ पहुंचाना इस वीडियो को। जय हिंद, जय भारत।